दोस्तों मैं YouTube शॉर्ट वीडियो देख रहा था, तभी मुझे क्या पता चला। जो डर गया समझो मर गया। इतना सन्नाटा क्यों है भाई? कितने आदमी थे? तेरा क्या होगा कालिया? बसंती इन कुत्तों के सामने मत नाचना। जो डर गया समझो मर गया। तुम अगर एक मारोगे तो हम 4 मारेंगे। ऐसे कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी। तो जी हाँ दोस्तों, हमारे गेम में जल्द ही इस सारे के सारे साउंड इफेक्ट्स आने वाले हैं। हे भगवान, तेरी लीला अपरंपार है।